अभी क्या है ना, भारत में बच्चों के लिए खांसी की दवाइयों पर एक जरूरी चेतावनी नहीं दी जा रही और यही कारण है कि अक्टूबर के महीने में राजस्थान और मध्य प्रदेश में पॉल्यूटेड खांसी की दवाई पीने से 24 बच्चों को अपनी जान से हाथ धोना पड़ा था। डॉक्टर का कहना है कि अगर खांसी की दवा अगर बच्चों को देना ही है तो डॉक्टर के सलाह से दी जाए और इसे ये जो वार्निंग है ये बड़ी बड़ी अक्षरों में दवाइयों पर लिखी जानी चाहिए। सरकार ने तो साफ कह दिया है कि 2 साल से कम उम्र वाले बच्चों को खांसी की जो दवाई है वो न दी जाए तो ही अच्छा है। तो अगली बार ऐसा कंटेंट आप मिस न करें, इसलिए चैनल को अभी लाइक और सब्सक्राइब कर लीजिए।